آله وصحبه ومن والاه من أهل الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. معزز سامعین واجب الاحترام بزرگوں آپ سبھی کو میرے سلام تحیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا موضوع توازو و انکساری. اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں آخرت کا بھلا گھر ہم انہی کے لیے مقرر کر دیں گے جو زمین میں اونچائی اور بڑائی نہیں چاہتے اور فخر نہیں کرتے اور نہ ہی فساد کرنے کی ان کی چاہت ہوتی ہے اور متقین کا انجام بہت ہی عمدہ ہوگا. معزز سامعین تواضع و انکساری یہ بندے میں لازمی صفت ہے. ہلکی زندگی جو ہوتی ہے وہ ہر ایک کے لیے ممکن ہے. بھاری بھرکم جو زندگی ہوتی ہے, پرتکلف زندگی جو ہوتی ہے, انسان کئی موقع ایسے آتے ہیں کہ اس کو وہ مینٹیننس نہیں کر سکتا, لیکن سیدھی سادھی زندگی ہر کوئی جی سکتا ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو سیدھی سادھی زندگی ہی پسند ہے. چنانچہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب بچوں پر سے گزرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ کر ان بچوں کو سلام کرتے تھے اور یہ کوئی ایک دو مرتبہ کا آپ کا شیوہ نہیں تھا اور آپ کی عادت نہیں تھی, بلکہ ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر جب بھی بچوں سے ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں خود سلام کرتے. چنانچہ معزز سامعین یہ ہمارے گھر کے بچوں سے یا گلی کے بچوں سے گاؤں کے بچوں سے ہمیں بھی شروع کرنا چاہیے. ہمیں بھی جو ہے تواضع کی اور انکساری کی صفت آنی چاہیے. کب ہوگی؟ جب ہم ان بچوں کو سلام کریں گے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے. اور اسی طریقے سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ سبحانہ وتعالی نے جو بھی نبی کو مبعوث فرمایا ہر نبی نے بکریاں چرائی. بکریاں چرانے کا معنی کیا ہے؟ تواضع انکساری ہے, سیدھی سادھی زندگی ہے کہ نہیں؟ ہر نبی نے بکریاں چرائی ہے. صحابہ نے ارشاد فرمایا یا رسول اللہ کیا آپ نے بھی بکریاں چرائی ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی ہاں, کچھ قراریت کے بدلے میں نے مکے والوں کی بکریاں چرائی. یعنی یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے کہ ہم کون سا پیشہ اپنا رہے ہیں. حلال کی کمائی ہے الحمدللہ, پیشہ چھوٹا ہو بڑا ہو سب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پسند ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقیناً اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے میری اور وحی کیا کہ تم تواضع کو اختیار کرو, انکساری کو تم اختیار کرو. انکساری اختیار کرنے سے کیا ہوگا؟ وحی میں بتایا گیا کہ ایک دوسرے پر فخر نہیں کرے, ایک دوسرے پر کسی بھی ناحیے سے, نہ علم کے ناحیے سے, نہ نسب کے ناحیے سے, نہ جو حسب کے ناحیے سے, ٹیلنٹ کے ناحیے سے یا خوبصورتی کے, کسی بھی ناحیے سے ایک دوسرے پر فخر نہیں کرے گا جب آدمی میں سادگی ہوگی, جب آدمی میں تواضع انکساری ہوگی. اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دوسرے پر دست درازی بھی نہیں ہوگی, ایک دوسرے پر بغاوت کا جذبہ بھی نہیں ہوگا, دست درازی بھی نہیں ہوگی. کیونکہ جب آدمی اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتا ہے جب ہی جا کر وہ دوسرے پر دست درازی کرتا ہے. چنانچہ معزز سامعین تواضع انکساری بہت ہی بہترین صفت ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے تین انمول باتیں بتائی ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بھی مال صدقہ دینے سے کم نہیں ہوتا, کوئی بھی مال صدقہ دینے سے کم نہیں ہوتا بلکہ اس میں اور بڑھوتری برکت ہوتی ہے.
नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कोई भी बंदा किसी अपने भाई की गलती को माफ कर देता है तो उससे उसका मकाम घटता नहीं बल्कि बढ़ता है, अल्लाह उसकी इज्जत को और जो है दुबाला करते हैं। बाद में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो भी तुम में का अल्लाह के लिए तवाज़ो इंकिसारी इख्तियार करता है अल्लाह सुबहान तआला उसको ऊपर उठाते हैं, अल्लाह सुबहान तआला उसको ऊपर उठाते हैं। चुनांचे मुअज़्ज़ज़ सामईन, हम सबसे करीब अल्लाह सुबहान तआला से कहाँ होते हैं? सजदे की हालत में होते हैं। जितने अपने आप को हम जो है अल्लाह के यहाँ गिराएंगे अल्लाह सुबहान तआला क्या करेंगे उतना ही ऊंचा जो है हमें उठाएंगे। चुनांचे उमर रज़ी अल्लाह तआला ने इरशाद फरमाया तवाज़ो एक ऐसी सिफत है जिसको इंसान अगर अपना लेता है अल्लाह की खातिर, दिखावे की खातिर नहीं, अल्लाह की खातिर तवाज़ो और इंकिसारी की सिफत को अपना लेता है तो अल्लाह सुबहानहु ताला उसकी हिकमत की जो घाटियां हैं खोल देते, हिकमत की जो घाटियां हैं अल्लाह सुबहानहु ताला खोल देते। और अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया आदमी का बड़पन तवाज़ो इंकिसारी में, यानी सीधा साधा ज़िंदगी में ही आदमी का बड़पन है। चुनांचे अली रज़ी अल्लाह ताला का फरमान है। आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इरशाद फरमाया कि तुम इबादतें बहुत सारी करते हो लेकिन जो सबसे अफजल इबादत है उसको तुम भूल जा रहे हो, उसको तुम भूल जा रहे हो। अफजल इबादत क्या है? तवाज़ो है। आदमी में इबादत करते वक्त क्या चीज़ होनी चाहिए? फ़ख्र नहीं होना चाहिए कि मैं बड़ा आबिद हूँ, मैं बड़ा अल्लाह का याद करने वाला हूँ, बड़ा इल्म वाला हूँ, ये नहीं होना चाहिए। मैं जो है एक जलील बंदा हूँ, मैं बिल्कुल जो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े ही प्यारे अंदाज में से जब एक शख्स आया और आपको देखकर थोड़ी हैबत उनके दिल में हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हैबत को दूर करने के लिए कहा कि मैं तुम जैसा एक आदमी हूँ और मेरी माँ भी जो है अल्लाह की बांदी है, अल्लाह की बांदी है। चुनांचे मुअज़्ज़ज़ सामईन यही हमारा शेवा होना चाहिए। चुनांचे फुज़ैल बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि तवाज़ो क्या है कि हक के लिए आदमी झुक जाए। तवाज़ो क्या है? हक बात है तो हक के लिए आदमी झुक जाए और हक कहने वाला अगर बच्चा भी है यानी बच्चे की तरफ से भी आपको हक बात पहुंचती है तो उस बच्चे की बात को आप लेना है। और हक कहने वाला जाहिल से जाहिल अनपढ़ से अनपढ़ आदमी है उसकी बात भी आप क्या है कबूल कर लेना है, इसलिए कि वो जो कह रहा है वो हक है और हक के लिए आपको झुक जाना है, ठीक है, नहीं देखना कि कौन कह रहा है ये। उसके बाद तवाज़ो की ये जो सिफत है आप लेंगे तो अंबिया की सिफत है, तमाम अंबिया की सिफत क्या? तवाज़ो की। चुनांचे इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया, कई सारे अंबिया का इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया आप लें, जब फरिश्ते इंसानी शक्ल में मेहमान बनकर आए थे तो बड़ी ही तवाज़ो खातिरदारी जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने की थी और बेहतरीन जो है बछड़ा उनको पेश किया, सिर्फ पकाकर जो है उनके सामने न रहते बल्कि जो भी वहाँ खातिरदारी हो सकती है वो खातिरदारी उन्होंने की। ये सब क्या है? तवाज़ो के नाहिये से ये सारी चीज़ें आती हैं। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को आप लेते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसीर पर सो जाते हैं, ये कैसा सीधा सीधी सादी ज़िंदगी है? तवाज़ो इनके सारी, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में जो काम होते हैं वो काम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर दिया करते थे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफ़र में होते सहाबा के साथ, हर सहाबी कोई ना कोई काम जो है लेकर वो अपना काम अंजाम देते, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने पर खुद पे जो है कोई ना कोई काम वो भी लाजिम कर लेते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन सब के साथ मिलकर काम करते और कहते कि मैं अलग जगह नहीं चाहता, यानी सब में मिलकर रहना मुझे पसंद है। चुनांचे मुअज़्ज़ज़ सामईन, ये कुछ वाकयात हैं जो आपके सामने मैं रखा हूँ। इसमें उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाकया और दीगर दो तीन वाकयात के साथ, मुख्तसर वाकयात के साथ मैं अपनी बात को ख़त्म करूँगा। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक मरतबा, उन्हें सवारी की ज़रूरत थी तो एक बच्चा जो है गधे पर बैठकर आ रहा था तो आपने कहा कि मुझे भी साथ में ले लो, तो बच्चा नीचे उतरा, नीचे उतर गया और उसने कहा, बच्चा मतलब जो चला सकता है नहीं सवारी, तो आपने कहा कि नहीं नहीं मैं तुम्हारे पीछे बैठूँगा, मैं तुम्हारे पीछे बैठूंगा। चुनांचे आप उसके पीछे बैठकर मदीने में दाखिल होते हैं, लोग बड़ी ही जो है ताज्जुब के साथ देखते हैं कि उमर रज़ी अल्लाह तआला पीछे बैठकर जो है ग़ुलाम के साथ मदीने में दाखिल हो रहे हैं। और इसी तरीके से उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह के ताल्लुक से आता है कि उनके यहाँ घर मेहमान आए और उनका जो चराग था वो टमटमा रहा था यानी बुझा चाहता था, तो मेहमान ने चाहा कि जाकर वो सही कर दे, उन्होंने कहा नहीं मेहमान से हम काम नहीं लेते और
उन्होंने कहा कि ठीक है मैं गुलाम को बुला लेता हूँ, तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं अभी अभी गुलाम सोया है, अभी अभी शुरू की नींद है, उसको सोने दो, और खुद उठकर जाते हैं और उस शराब को जो है सही कर करते हैं। वो बड़े ताज्जुब से कहते हैं कि आप जो है वक्त के बादशाह हैं और आपको ये छोटा छोटा काम आप कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि जब मैं गया था तो भी उम्र था, जब मैं वापस हुआ तो भी मैं उम्र ही था, मुझ में कोई नुक्स पैदा नहीं हुआ। मतलब ये उनकी तवाज़ो इनकी सारी थी। और इसी तरीके से हबशी के ताल्लुक से आता, आपको मालूम है हबशी नजाशी के ताल्लुक से आता है कि वो एक मरतबा ताज पहनकर मिट्टी पर बैठ गए, ताज पहनकर मिट्टी पर बैठ गए। लोग जो अहले दरबार थे वो लोग बहुत ताज्जुब से उन्होंने कहा कि आप ताज पहने हुए हैं और मिट्टी पर बैठ गए। तो उन्होंने कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम का एक कौल है जिसमें उन्होंने कहा कि अल्लाह अगर कोई नेमत देता है तो आदमी में तवाजो आ जानी चाहिए, आदमी में तवाजो है। अल्लाह ने गुज़िश्ता रात मुझे लड़के से नवाजा है, इसलिए मैं जो है तवाजो के लिए मैंने मिट्टी पर बैठ गया। चुनांचे माज़ सामईन, कोई ओहदा हमें मिलता है, कोई मनसब हमें मिलता है, या हमारी जो पोजीशन है कुछ बढ़ती है, तो हमें फ़ख्र नहीं होना चाहिए, गुरूर नहीं होना चाहिए, बल्कि हमारे अंदर तवाज़ो इनकी सारी होनी चाहिए। उमर रज़ी अल्लाह तआला एक मरतबा जा रहे थे तो एक औरत आई, उसने कहा कि अय उमर पहले तुम उमैर थे, पहले तुम क्या थे, उमैर थे। उमैर किसको कहते हैं, छोटे बच्चे को, उमैर थे, उसके बाद तुम उमर बने, उसके बाद अब तुम अमीरुल मोमिनीन बन गए। लेकिन याद रखो अल्लाह से डरो, जो लोगों के हुकूक हैं उनके हुकूक उनको अदा करो। तो वहाँ जो दीगर लोग थे उनको नहीं पहचानते थे कि औरत कौन है, उन्होंने कहा कि किससे आप बात कर रही हैं, उनको कुछ डराने धमकाने की कोशिश की। तो उस वक्त हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया नहीं, हरगिज़ ऐसा नहीं है, जानते हो ये औरत कौन है, ये है खौला बिन्त हकीम, अल्लाह सुबहानहु तआला ने इनकी बात आसमान में रहकर सुनी थी, मैं उमर हूँ, मुझे तो इनकी बात सुनने का ज़्यादा जो है हक है। चुनांचे मुअज़्ज़ज़ सामईन, हारून रशीद इमाम मालिक के पास पैगाम भेजता है कि हम आए हुए हैं मदीने के करीब, हमारे दरबार में आ जाओ, तालीम दो। इमाम मालिक रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि इल्म कहीं भी नहीं जाता, बल्कि इल्म के पास लोग आते हैं। तो हारून रशीद वहाँ आ जाता है और अपनी कुर्सी लगाकर और अपने कुछ जो भी सिक्योरिटी गार्ड होते हैं उनके साथ बैठ जाते हैं। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह को बहुत ही बुरा लगता है और वो अपना दर्स का जो जगह होता है वो बदल देते हैं। जब उसको पता लगता है वो भी आम लोगों की तरह आकर आपका दर्स सुनता है। नहीं देखे, वक्त के बादशाह होते थे, वक्त के अमीरुल मोमिनीन होते थे, लेकिन उनमें कैसी तवाज़ो इनकिसारी होती थी। माज़ सामईन, यकीनन अल्लाह सुबहानहु ताला बहुत ही पसंदीदा जो सिफत है वो तवाज़ो इनकिसारी है। अल्लाह सुबहानहु ताला हमसे जो है गुरूर और तकब्बुर को दूर करे और तवाज़ो इनकिसारी की सिफत का अल्लाह सुबहानहु ताला हम सब में पैदा फरमाए। आमीन व जज़ाकुमुल्लाह खैरन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुबहानअल्लाह व बिहमदिही सुबहानअल्लाह। सवाल है बिल्कुल ही आसान सवाल है। मैंने एक हदीस सुनाई थी, जो अल्लाह सुबहानहु ताला के लिए तवाज़ो इख्तियार करता है बदले में अल्लाह सुबहानहु ताला उसको कुछ देते, कौन बताए? जो अल्लाह सुबहानहु ताला के लिए तवाज़ो इख्तियार करता है बदले में अल्लाह उसको कुछ देते, कौन बताए? हाँ बुजुर्ग, माशा अल्लाह, अल्लाह जज़ाए खैर दे, अल्लाह जज़ाए।